हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज है मंडे मॉर्निंग एंड आई थिंक मंडे सब लोगों के लिए बहुत बोरिंग होता है बिकॉज वीकेंड के बाद सडनली मंडे आता है। तो उसके बाद इट्स लाइक मेरे लिए तो मंडे इज़ ऑलवेज अ लेजी डे, क्योंकि पता नहीं मंडे को वो एनर्जी नहीं आती है जो वीकेंड्स में आती है या फिर अदर डेज में आती है। तो मंडे इज ऑलवेज अ लेजी डे फॉर मी। गुड पार्ट इज दिस दैट वेदर बहुत सनी है, तो एटलीस्ट दैट्स अ गुड पार्ट कि क्लाउडी नहीं है। जब क्लाउडी होता है तो तुम और लेजी हो जाते हैं, राइट? पर सन आता है तो थोड़ा एटलीस्ट एनर्जी आती है, काम करने का मन होता है एंड यू डोंट वेस्ट योर डे। एंड आई नो कि इंडिया में बहुत बारिश और बहुत कुछ चल रहा है वहाँ पे, तो मुझे आई कैन रिलेट दैट ये रेनी सीजन जो होता है ये आपको कहीं जाने का, कुछ करने का मन नहीं कराता है। सिर्फ घर पे बैठो टीवी के सामने या फिर आराम से सो जाओ या फिर कुछ अच्छा सा स्पाइसी सा भजिए या फिर कोई अच्छा सा स्पाइसी सा खाना खाओ, राइट? तो आई नो, बट यहाँ पे फिलहाल अच्छा वेदर चल रहा है, सो दैट्स अ गुड पार्ट। मुझे एक और चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। मेरे डेकोर में मैंने और थोड़े चेंजेस किए हैं जो मैं हमेशा करती रहती हूँ। आई डोंट लाइक टू सी सेम थिंग्स ऑलवेज, तो कुछ ना कुछ लाती रहती हूँ या फिर थोड़े बहुत चेंजेस करती रहती हूँ। तो आई विल शो यू। आप ये मेरे पीछे देख सकते हैं, ये एक जो शेल्स होता है उसका एक ऐसी ये बनाया हुआ है। क्या बोलते हैं इसको, मुझे वर्ड याद नहीं आ रहा है, बट जो भी है आप लोग समझ जाएंगे। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और उस वॉल को परफेक्टली मैच हो रहा है बिकॉज वो वॉल लाइट है, वाइट कलर का है, तो उसके ऊपर ये थोड़े कलरफुल अच्छा दिख रहा है। लाइक इट्स अ गुड कॉम्बिनेशन कि कलरफुल विद वाइट कलर, तो अच्छा लगा। और ये वॉल मेरा एम्प्टी था एंड मुझे कब से कुछ ना कुछ करना था और ये मुझे अच्छा मिल गया। आई गॉट दिस जस्ट फॉर $10 एंड आई थिंक विच इज़ रियली गुड। तो मैंने ये बाय किया एंड दिस इज़ रियली यूनिक। आई मीन दिस इज़ नॉट कॉमन, तो मुझे अच्छा लगा। ये यूनिक चीज़ है और मुझे ऐसे शेल्स वगैरह देखने बहुत अच्छा लगता है। सो आई बॉट दिस एंड दिस इज़ अ न्यू एडिशन। एंड वन मोर थिंग इज़ अ न्यू एडिशन, मैं दिखाती हूँ। इस है जो न्यू एडिशन है। मेरे किचन का जो वॉल था वो एम्प्टी था, मुझे कुछ ना कुछ करना था और मुझे पेंटिंग पसंद है जैसे कि आपको पता है। तो मैंने ये क्यूट से कार्टून पिक्चर्स निकाले एंड उसको फ्रेम किया और मुझे बहुत ब्यूटीफुल लगे वो। देखिए, ये है क्यूट सा मैरिड कपल। फिर दिस इज आवर स्टोरी। एक्चुअली हमने हमारी स्टोरी की है, जैसे कि वी गॉट मैरिड एंड देन we were just going out and both of them are deciding कि कहाँ जाना है। Girl is saying Paris, guy is saying Spain, and then finally end में आप लोग सोच सकते हैं जो गर्ल चाहती है वही होता है, तो हम चले गए पेरिस। तो आई लाइक दिस कॉन्सेप्ट। मैंने ऐसी ही एक स्टोरी भी बिल्ड कर दी और वो बहुत क्यूट बने हैं और बहुत अच्छे लगते हैं। एंड उसके साइड में मैंने लाइट्स लगाए हैं। अगर नाइट टाइम में जब ये ऑन करती हूँ तो बहुत ब्यूटीफुल लगता है। एंड आज मैं आई हैव सम फ्रेंड्स कमिंग टुडे। मेरी फ्रेंड आ रही है, तो उसने मुझे लाइक ऑर्डर दिया है, नॉट ऑर्डर रियली बट बोला है कि लाइक मुझे बेकिंग बहुत पसंद है, सबको पता है एंड दे नो कि मैं बना लेती हूँ अच्छे केक्स। तो उन्होंने मुझे बोला है कि शी वॉन्ट्स टू ईट द केक, तो मैंने बोला कि ओके। सो आई एम गोइंग टू शेयर अ केक रेसिपी विच इज़ रियली बेसिक। बहुत बेसिक है, घर में कोई भी बना सकता है और बहुत बहुत टेस्टी है। वो मफिन्स, आई एम मेकिंग मफिन्स टुडे बट नॉट चॉकलेट एंड ऑल, जस्ट सिंपल वैनिला मफिन्स विद कर्ड, दही के साथ हम बनाएंगे, जो बहुत सिंपल है और मोस्टली सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे घर पे होते ही है। तो उसके लिए यूजुअली ऐसा होता है, बेकिंग के लिए सारे इंग्रेडिएंट्स चाहिए, सब कुछ चाहिए, देन ओनली बनता है। बट दिस इज़ अ वेरी बेसिक रेसिपी जो कोई भी बना सकता है। तो आई एम गोइंग टू मेक दैट एंड इट इज़ सुपर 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 ईजी। उसमें कोई भी ज़्यादा बड़ा टास्क नहीं है। ये जो केक की रेसिपी है, दिस विल बी लिटिल हेल्दी। आई कांट से 100% हेल्दी बट लिटिल हेल्दी, कि हम आटे से बना रहे हैं। आटे का केक बेसिकली, नॉट मैदे से नहीं बना रही हूँ मैं, होल व्हीट का ही बना रहे हैं। बट ऑब्वियसली शुगर तो थोड़ा ऐड करना ही पड़ता है। सो आई कांट से 100% बट 50% हेल्दी होगा ये केक। whenever I make any cake recipe, I try my best कि मैं उसे थोड़ा सा एटलीस्ट हेल्दी वे में बना सकूं। बट शुगर एक ऐसा सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है उसका कि थोड़ा तो मैं
मैं जब बनाती हूँ केक तो मैं शुगर अपने हिसाब से ऊपर नीचे करती हूँ, जो मैं मोस्टली कम ही रखती हूँ। तो दैट्स अ गुड पार्ट कि आप जब घर पे कोई केक बनाते हो तो आप अपने हिसाब से शुगर को आपके टेस्ट के हिसाब से कर सकते हो। बट व्हेनेवर यू गो आउटसाइड एंड ब्रिंग केक तो वो तो बहुत मीठे होते हैं, उसमें बहुत सारी शुगर होती है। तो आई थिंक द बेस्ट थिंग इज आप घर पे ही ट्राई करो और अपने हिसाब से शुगर का लेवल ऊपर नीचे करो, जो मैं करती हूँ हमेशा। सो आई ट्राई माई बेस्ट टू मेक इट इन अ हेल्दी वे। होल व्हीट यूज करो या फिर कभी हनी यूज कर लेती हूँ। तो ऐसा कुछ ना कुछ तो उसमें वैरायटीज वेरिएशंस लाके आई ट्राई टू मेक इट हेल्दी। सो चलिए अब लेट्स गेट स्टार्टेड टू मेक आवर हेल्दी होल व्हीट कर्ड मफिन्स। तो सबसे पहले मैंने होल व्हीट फ्लावर लिया है, जिसे मैंने ऑलरेडी छान के रेडी कर लिया है। 1 कप के करीब लिया है मैंने होल व्हीट। आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं होल व्हीट के जगह पे। और अब हम बेकिंग सोडा डाल रहे हैं 1/2 टीस्पून के करीब। और हमें हमारा जो ड्राई मिक्सचर है वो अलग से रखना है और वेट मिक्सचर हम अलग बनाएंगे और उसके बाद हम ड्राई मिक्सचर को वेट मिक्सचर के साथ मिक्स करेंगे। अब मैंने लिया है बेकिंग पाउडर 1/4 टीस्पून के करीब और मैं तीनों भी हमारा जो ड्राई मिक्सर है उसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ एक दूसरे के साथ। अब ये मैंने थोड़ा बड़ा बॉल लिया है, इसमें हम हमारा वेट मिक्सचर बनाएंगे, जिसके लिए सबसे पहले आई एम टेकिंग ऑयल। 1/4 कप के करीब ऑयल लिया है। आप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर घी भी यूज़ कर सकते हैं, आपके टेस्ट और आपको जैसे चाहिए उस हिसाब से आप कर सकते हैं। सो 1/4 टीस्पून के करीब ऑयल लिया है। उसके बाद मैंने कर्ड लिया है, 1/3 कप के करीब कर्ड लिया है मैंने। कर्ड हम इसीलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि कर्ड से हमारा जो केक है वो बहुत सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेगा। अभी हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। जो हैंड का ये आता है मैं उसी से मिक्स कर रही हूँ। तो देखिए बिल्कुल लम्प फ्री होना चाहिए, अगर लम्प आ गए तो केक अच्छा नहीं बनेगा। सो हमने कर्ड और ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें 1/2 टीस्पून के करीब वनीला एसेंस डालेंगे। वनीला एसेंस इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारा वनीला केक ही है, तो एसेंस डालने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिए। और अब देखिए हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। और अभी मैं इसमें पाउडर्ड शुगर डालूंगी। 3/4 कप के करीब मैंने वाइट पाउडर शुगर यूज़ की है। आप ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं आपके चॉइस के हिसाब से। उसे भी हमें छान के डालना है, कोई भी चीज़ हमें बिना छान के नहीं डालनी है क्योंकि फिर उसके वो बहुत गाढ़ा रहता है और फिर लम्स आने लगते हैं। तो अच्छे से छान के अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है हमारे कर्ड के मिक्सचर के साथ, जब तक कि वो अच्छे से लम्प फ्री नहीं बन जाता। और यही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो देखिए बिल्कुल लम्स नहीं है उसमें। अब नेक्स्ट हमारा जो ड्राई मिक्सचर है उसे हम धीरे धीरे करके डालेंगे, एकदम से पूरा मत डालिए, वो एक बहुत ड्राई हो जाएगा। तो धीरे धीरे करके पहले थोड़ा मिक्स कीजिए, बैचेस में डालिए। तो मैंने अब ये सेकेंड बैच डाल दिया है। और देखिए अब मैंने 1 कप के करीब कोल्ड वाटर लिया है। गर्म पानी नहीं लेना है, जो नॉर्मल वाटर होता है वो, उसे धीरे धीरे करके मिक्स करना है, एकदम से पानी बिल्कुल मत डालिए। अगर आपने एकदम से पानी डाल दिया तो वो पूरा लिक्विड हो जाएगा और केक खराब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि अब जब तक वो कंसिस्टेंसी नहीं आती, धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाइए। तो देखिए ये होनी चाहिए हमारी कंसिस्टेंसी, ज़्यादा रनी भी नहीं होना चाहिए, ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए। अब इसमें मैंने थोड़ा सा लाइम जूस डाला है। आपके पास लाइम जूस नहीं है तो विनेगर भी डाल सकते हैं। तो देखिए दिस इज़ अ प्रॉपर कंसिस्टेंसी, इसी कंसिस्टेंसी का होना चाहिए हमारा बैटर। अब मैंने ये मफ़िन ट्रेज लिए हैं और मेरे पास ये आइसक्रीम स्कूप है, जिससे कि मैं इक्वल साइज़ के मफ़िन्स बनाऊंगी। यूजुअली हमारा ऐसा होता है कि ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो हमेशा ये आइसक्रीम स्कूप यूज़ कीजिए, इससे प्रॉपर साइज़ के मफ़िन बनेंगे। अब इसी तरीके से हम सारे मफ़िन्स को भरते जाएंगे।
मफिन्स रेडी है बेक होने के लिए और मेरे करीब करीब इस बैटर में 11 मफिन्स बन गए और अच्छे से परफेक्टली पुर गए क्योंकि मेरे पास और यूजेबल नहीं थे मफिन के जो मोल्ड्स हैं, तो प्रॉपर बैठ गए। आपके इस बैटर में 11 मफिन्स बन सकते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से प्लेन, अब जब मैंने स्कूप से डाला तो अच्छे से बैटर सब जगह इक्वली फैल गया एंड आई थिंक दैट इज़ द बेस्ट पार्ट, और सब में इक्वली डिवाइड हो गया है। तो चलिए अब हम इसे बेक करने के लिए रख देते हैं। आई कांट वेट टिल इट गेट्स बेक। और जो स्मेल, जो खुशबू आती है ना इस चीज़ की बेक की, मुझे बहुत पसंद है। हमारे यम्मी यम्मी मफिन्स रेडी हो गए हैं। मैंने ये एक मफिन आपको दिखाने के लिए निकाला है। देखिए कितना परफेक्ट बना है, शेप देखिए और कलर देखिए, बिल्कुल कच्चा नहीं है, जैसा कलर आना चाहिए वैसा ही है। और ये एगलेस है, ये एगलेस वैनिला मफिन्स है, बट एगलेस ऐसा बनाया भी अच्छा ही बनता है और बहुत टेस्टी होता है। और ये मैंने सिंपल बनाया है, आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं या फिर जो टूटी फ्रूटी आती है वो भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने से ये बहुत टेस्ट और अच्छे बनेंगे। जो मेरी फ्रेंड आ रही है उसे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स नहीं पसंद है, तो मैंने इसमें प्लेन ही रखा है इसे केक। आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं और टूटी फ्रूटीज़ जो आती है, जो स्वीट वाला जो होती है, टूटी फ्रूटी ब्रेड मिलता है जो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा बनता है। तो मेरा ये प्लेन वैनिला मफिन है और हम सबको या मेरी फ्रेंड को, हम सबको ऐसा ही अच्छा लगता है। तो इस रेसिपी को डेफिनेटली ट्राई कीजिए। ये ये ऐसा चीज़ है जो आप इवनिंग स्नैक्स के लिए खा सकते हैं या फिर पार्टीज़ के लिए बना सकते हैं, या फिर आपके घर पे किड्स हैं तो उनके लिए भी बहुत अच्छा है। काइंड ऑफ ए हेल्दी वर्जन है, आटे का है, मैदा नहीं है, तो किड्स के लिए वगैरह भी अच्छा है, या किसी भी चीज़ के लिए शाम को खाने के लिए, मंचिंग के लिए कुछ चाहिए होगा इन बिटवीन ऑफ टाइम, तो उसके लिए भी अच्छा है। और घर का केक है तो हेल्दी ही होगा ऑब्वियसली, क्योंकि हम शुगर भी अपने हिसाब से डालते हैं। तो आप बहुत सारे वेज में इसको खा सकते हैं, तो डेफिनेटली ट्राई कीजिए। और बहुत बेसिक सी रेसिपी है, बहुत ईजी है, कोई भी इसे बना सकता है, आई बेट बहुत ईजी है। सो डेफिनेटली इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। और देखिए इसकी सॉफ्टनेस देखिए, ये देखिए लिटरली वो टूट रहा है, इतना सॉफ्ट बना है, परफेक्ट बना है, और कलर भी जैसा चाहिए वैसा ही मिला है। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल, प्लीज़ शेयर this recipes, this channel with your friends, and I'll see you guys soon with the next interesting video. Till that, bye bye, take care.